Now next one, errors in C language. What is mean by errors? Error is an unknown instructions to the compiler or unknown instructions to the operating system, in which case compilation or execution is not possible of the program, or error is an state of the program in which case execution or compilation is not possible. In that case, normally, for examples, suppose that some person having only knowledge or idea about only Hindi, like that. Suppose that कोई भी अननोन सम पर्सन है, इस पर्सन के पास एग्जिस्टिंग नॉलेज किसका है, ओनली हिंदी लैंग्वेज. अगर इस पर्सन के लिए कोई भी इंस्ट्रक्शन सेंड कर दे लाइक समथिंग हिंदी, यू आर राइटिंग सम स्टेटमेंट इन हिंदी, सिंस दिस पर्सन इज वेल नोन, हिंदी इज वेल नोन लैंग्वेज फॉर दैट पर्सन, देयरफॉर इट इज ही इज एबल टू reading this instructions or interpreting this instructions. But suppose that the same case मैंने again write किया है like that, like that. Here we are writing some unknown instructions for that person. For example, English is unknown language for that person, therefore it is invalid instructions to that person, in which case this person is not able to interpreting that instruction. This is in that case, in particular case, this particular statement can be considered as error for that person. Same as in case of computer science, जब भी आप सी और सी प्लस प्लस और जावा का यूज करके आप किसी भी टाइप के प्रोग्रामिंग इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड कर रहे हो, इस केस में प्रोग्रामिंग इंस्ट्रक्शंस को इंटरप्रेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, पर्सन को रिप्लेस किससे कराएंगे, सम कंपाइलर सॉफ्टवेयर और ट्रांसलेटर. ट्रांसलेटर्स के थ्रू, यानी ट्रांसलेटर्स के टू रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं. सबसे पहले सिंटैक्टिकल एरर चेक करना और इंस्ट्रक्शंस का फॉर्मेट चेक करना. अगर फॉर्मेट वैलिड है देन ओनली ट्रांसलेशन पॉसिबल होगा. सपोज दैट इस सिचुएशन में अगर आप सी कंपाइलर है, सी प्लस प्लस कंपाइलर के लिए कोई भी अननोन इंस्ट्रक्शन सेंड कर दे, अननोन इंस्ट्रक्शंस मींस व्हिच इज विच डजंट फॉलोइंग सिंटैक्स और सिमेंटिकल रूल ऑफ द सी लैंग्वेज, in that case compiler is not able to interpreting that statement. For example, suppose that C language में कोई variable declaration provide किया like a integer age, it is valid instructions for C compiler. But if you are writing like that integer age, in that case C compiler is not able to interpreting that statement, therefore in that case compiler will may raise compile time errors. Like that, errors means some unknown instructions to the compiler, in which situation compiler is not able to translating this code, same as operating system is not able to executing or interpreting that statements. In C language there are four types of errors are possible. As we know, C language ke program ke respect mein karte hain, first step kya rahega, editing phase. First step is editing phase. In that case we are writing source code of C language. After that, next statement, pre-processing phase. We are discussing in details during pre-processor what is mean by pre-processing, editing, compilation, like that. Next phase is compilation. Next one is linking. Finally linking. After that loading. Next one, finally execution. Next one, executions, like that. If any error message raised during compilations, then this error known as compile time error. अगर compilation time पर किसी भी type का error message raised होता है, then particular case में error का type क्या हुआ, compile time error. Generally these errors are raised because of false or invalid syntaxes. अगर आप C के semantical और syntaxes को follow नहीं करोगे, then इस case में raise क्या हुआ, compile time error during compilations. Next one, what is mean by linker error? Linking is a process of combining library machine code
लाइब्रेरी ऑब्जेक्ट को टू द यूजर स्पेसिफिक और यूजर प्रोवाइडेड और यूजर गिवन मशीन कोड। अगर लाइब्रेरी मशीन कोड जब यूजर मशीन कोड के साथ इंटरेक्ट करो या कंबाइन करो, सपोज दैट इस लिंकिंग टाइम पर अगर लाइब्रेरी कोड या यूजर रिक्वायर यूजर गिवन मशीन कोड अवेलेबल नहीं है, देन उस केस में रेज क्या हुआ, लिंकिंग एरर। इन दैट केस एनी एरर मैसेज रेज्ड बाय लिंकर ड्यूरिंग लिंकिंग प्रोसेस इज नोन एज लिंकर एरर। जनरली दीज एरर्स आर रेज्ड किसी भी फंक्शनैलिटी के रिस्पेक्ट में टू टाइप के कॉन्सेप्ट पॉसिबल होंगे, डिक्लेरेशंस, फंक्शनैलिटी मीन्स मे बी वेरिएबल और फंक्शंस, मीन्स वेरिएबल और फंक्शंस के रिस्पेक्ट में मोस्टली प्रोवाइड क्या करेंगे, टू केसेस, डिक्लेरेशन एंड डेफिनेशंस। और किसी भी फंक्शनैलिटी का डिक्लेरेशन अवेलेबल है देन इस केस में कंपाइलेशन पॉसिबल, बिकॉज कंपाइलेशन विल बी परफॉर्म्ड बेस्ड ऑन डिक्लेरेशन। अगर डिक्लेरेशन फॉर्म हुआ देन कंपाइलेशन सक्सेसफुली पॉसिबल हुआ, बट सपोज दैट इफ डेफिनेशन इज नॉट अवेलेबल, अगर लिंकिंग की बात करें तो लिंकिंग किसके बेस पर होगा, बेस्ड ऑन डेफिनेशंस। इफ डेफिनेशन इज नॉट अवेलेबल देन इन दैट केस लिंकर इज फेल्ड टू लिंक दिस मशीन कोड विद रिक्वायर्ड डेफिनेशन, देयरफॉर ड्यू टू दैट रीजन इन दैट केस लिंकर एरर मे कॉस्ट। नेक्स्ट वन, रन टाइम एरर्स, एनी एरर विल बी रेस्टेड ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन जस्ट बिकॉज ऑफ प्रोवाइडिंग इनवैलिड इनपुट्स, इन दैट केस रन टाइम एरर मे कॉज लाइक दैट। फॉर एग्जाम्पल व्हाट डू यू मीन बाय रन टाइम एरर्स, फॉर एग्जाम्पल वी आर टेकिंग सम एग्जाम्पल लाइक दैट, सम फंक्शन void main यू आर डिक्लेयरिंग थ्री वेरिएबल्स इंटीजर x, कॉमा y, कॉमा z समथिंग, यू आर रीडिंग इनपुट्स फ्रॉम कीबोर्ड %d%d एड्रेस ऑफ x, एड्रेस ऑफ y। नेक्स्ट वन, z इक्वल्स टू x डिवाइडेड बाई y, यू आर डिस्प्लेइंग रिजल्ट प्रिंट f % value of z, we are writing normal code here. In that case jab first case first process perform kiya hua, is case mein compilation, here we are providing all instructions are valid according to syntaxes, valid syntax is therefore, in that case compilation will be performed successfully. Just compilation ke case mein error kis case mein le jo, suppose that we are not closing any statement properly by semicolon, in that case we are done some syntactical mistake, therefore in that case compile time error be caused. To solve this problem we must write semicolon for at the end of every statements. Next one, इस केस में कंपाइलेशन पॉसिबल होने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा, लिंकिंग। सपोज अगर डेफिनेशन फाउंड हो रहा है, सब कुछ प्रॉपर है, एवरीथिंग फाइन, देयरफॉर इन दैट केस लिंकिंग इज ऑल्सो पॉसिबल, बट एट रन टाइम अगर मैंने फर्स्ट टाइम स्कैनएफ के थ्रू एक्स का वैल्यू पास किया 10 और वाई का वैल्यू पास किया 5, देन 10 डिवाइडेड बाई 5 रिजल्ट इज 2, 2 इज असाइन टू द वेरिएबल जेड, रिजल्ट इज 2, देयर इज नो रन टाइम एरर। बट सपोज दैट नेक्स्ट टाइम वी आर एंटरिंग वैल्यू ऑफ वाई एट 0, इन सी लैंग्वेज डिवीजन इज नॉट पॉसिबल बाई 0, मीन्स वी कैन नॉट डिवाइड एनी नंबर बाई 0, इन दैट केस रन टाइम एरर विल बी रेस्ट डिवाइड एरर। अब इस केस में वाई के केस में बात करूँ, वाई का वैल्यू अवेलेबल कब हुआ है, एट कंपाइल टाइम और एट रन टाइम, एट रन टाइम, अगर रन टाइम पर वाई का वैल्यू 0 है देन क्या आएगा इस केस में, रन टाइम एरर डिवाइड एरर। इस केस में ये एरर रेज किसके बेस पर हुआ, बेस्ड ऑन सिंटैक्सिस और बेस्ड ऑन रन टाइम इनपुट डेटा, बेस्ड ऑन रन टाइम इनपुट डेटा, देयरफॉर दिस एरर मे कॉस्ट मे कंसीडर्ड एज रन टाइम एरर्स। वन मोर केस, व्हाट इज द एग्जैक्ट डिफरेंस बिटवीन कंपाइल टाइम एरर्स एंड रन टाइम एरर्स, सारे के सारे कंपाइल टाइम एरर्स सोर्स कोड के बेसिस पर चेक करना पॉसिबल, बेस्ड ऑन सोर्स कोड वी आर एबल टू आइडेंटिफाइंग एवरी कंपाइल टाइम एरर, बिकॉज कंपाइल टाइम एरर मे बी रेस्ट जस्ट बिकॉज ऑफ इनवैलिड इंस्ट्रक्शंस और इनवैलिड सिंटैक्सिस, अगर आप कोई भी टाइपिंग मिस्टेक कर देना इस केस में रेस क्या हो, कंपाइल टाइम एरर, देयरफॉर वी आर एबल टू आइडेंटिफाइंग एवरी कंपाइल टाइम एरर्स बेस्ड ऑन सोर्स कोड। ठीक है, रन टाइम एरर्स की बात करें, रन टाइम एरर्स सोर्स कोड के बेसिस पर कभी भी ऑब्जर्व करना पॉसिबल नहीं, अगर इस प्रोग्राम के केस में बात करें तो इसका सोर्स कोड वैलिड था इसलिए करंट रन टाइम एरर ऑब्जर्व करना पॉसिबल था। इस केस में रन टाइम एरर डिपेंड किस पर कर रहा है, कंप्लीटली डिपेंड्स अपॉन
रन टाइम वैल्यू ऑफ वाई, वाई के केस में रन टाइम पर जीरो भी प्रेस करना पॉसिबल, नॉन जीरो नंबर भी प्रेस करना पॉसिबल। अगर सेम केस में नॉन जीरो नंबर एंटर कर दें उस केस में सेम प्रोग्राम सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो रहा है, जब सेम केस में वाई का वैल्यू जीरो प्रेस कर दें रेज क्या हो रहा है इस केस में, रन टाइम एरर्स। नेक्स्ट वन, व्हाट इज मीन बाय लॉजिकल एरर्स। सपोज लॉजिकल एरर्स आर इन प्रीवियस केस, अगर कंपाइल टाइम पर कोई एरर रेज होता है इस केस में कंपाइलेशन पॉसिबल नहीं, सेम है रन टाइम पर अगर कोई एरर रेज होता है इस केस में एग्जीक्यूशन पॉसिबल नहीं। लेकिन लॉजिकल एरर्स के केसेस में बात करें, लॉजिकल एरर्स के केसेस में प्रोग्राम का कंपाइलेशन भी सक्सेसफुली पॉसिबल और एग्जीक्यूशन भी सक्सेसफुली पॉसिबल है, लेकिन लॉजिकल एरर्स के अकॉर्डिंग प्रोग्राम का बिहेवियर एक्सपेक्ट करना पॉसिबल नहीं। सपोज दैट वी आर राइटिंग हियर सम एक्सप्रेशंस, प्रिंट एफ परसेंट डी, वी आर राइटिंग सम एक्सप्रेशन 200 मल्टीप्लाई बाई 200 डिवाइडेड बाई 200, व्हाट इज द एक्सपेक्टेड रिजल्ट ऑफ दैट प्रोग्राम। हियर वी आर एक्सपेक्टिंग समथिंग, 200 को 200 से डिवाइड करने पर क्या हो जाएगा 1, देन फाइनली इसका आउटपुट क्या होना चाहिए 200, बट वी आर नॉट गेटिंग इट 200, आउटपुट ऑफ दैट प्रोग्राम विल बी रेस्ड एज -127। मीन्स अगर किसी प्रोग्राम के केस में अगर एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स प्रोवाइड नहीं हो रहा है अकॉर्डिंग टू गिवन इंस्ट्रक्शंस, अगर आपने कोई भी इनवैलिड इंस्ट्रक्शन या लॉजिकल मिस्टेक प्रोवाइड किया देन इस केस में रेस्ट क्या होगा, रन टाइम एरर। व्हाट इज द लॉजिकल रीजन, वी आर डिस्कसिंग ड्यूरिंग ऑपरेटर्स इन डिटेल्स, सेम एज वी आर राइटिंग वन मोर एक्सप्रेशन लाइक वी आर राइटिंग लाइक इंटीजर एक्स इक्वल्स टू 32767+1, देन डिस्प्लेइंग वैल्यू ऑफ एक्स यूजिंग प्रिंट एफ। अगेन इन दैट केस व्हाट इज द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स, हियर वी आर एक्सपेक्टिंग समथिंग 32768, दिस इज द एक्सपेक्टेड रिजल्ट, बट वी आर नॉट गेटिंग दैट रिजल्ट, हियर वी आर गेटिंग रिजल्ट एज -32768, दिस इज द जनरेटेड रिजल्ट ऑफ दैट प्रोग्राम। हियर वी आर जनरेटिंग, इस अगर इस केस में अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट जनरेट हो जस्ट बिकॉज ऑफ लॉजिकल मिस्टेक, इस केस में प्रोग्राम का कंपाइलेशन भी पॉसिबल है प्लस एग्जीक्यूशन भी सक्सेसफुली परफॉर्म हो रहा है, बट वी आर नॉट गेटिंग एनी कंपाइल टाइम एरर, वी आर नॉट गेटिंग एनी रन टाइम एरर, स्टिल दिस इज कंसिडर्ड एज लॉजिकल मिस्टेक बिकॉज वी आर नॉट गेटिंग अवर एक्सपेक्टेड आउटपुट और एक्सपेक्टेड रिजल्ट। दीज आर केसेस ऑफ डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ एरर्स।